क्या हुई? दोस्तों मुझे एक बात समझ में नहीं आती कि आखिरकार भगवान ने मुझे धरती पे भेजा किस लिए है। क्योंकि ना ही तो उन्होंने मुझे शक्ल दी है और ना ही अकल। बात तो सही है। एक पति दिया है वो भी बेवकूफ, बच्चे दिए वो भी नालायक, ससुराल वाले दिए वो भी ओवर स्मार्ट, एक किस्मत दी है वो भी 5-6 जगह से फूटी हुई, एक ऐसा शरीर दिया है कि अगर मैं 150 कदम भी चल लूं तो धड़कन से आवाज आती है, मालकिन आप रुकोगे या मैं रुक जाऊं। मैं तंग हूँ भाई।